गई बाढ़, पूरा गढ़ी डूब जाएगी। बोतल आई, बोतल भाई बने एक बैनर रखा है, नहीं का पिज्जा करके लगवा लो थोड़ा ऊपर की साइड, मतलब थोड़ा डंडी बंडी लगा के थोड़ा टेढ़ा करके, जैसे पानी घर की साइड गिरे, मतलब लंबा लंबा रखोगे तो तुम्हारे ऊपर ही गिरेगा ना। फिर बीआई का रखा था तो वो लगवा लेना, जैसे पहले लगा था ना वो पिज्जा करके थोड़ा। तो सब्जी वाले बेचारे परेशान हैं, बहुत तगड़ा बारिश हो रहा है भाई, बहुत तगड़ी बारिश हो रहा है। बाढ़ आ गई भाई, बाढ़, यहाँ बाढ़ आ गई। अभी थोड़ी देर में रेड़ी उड़ी सब बह जाएगी यहाँ पे। आ गई बाढ़ है। आ गई बाढ़। इधर अभी कुछ नहीं हो रहा है, इधर तो अभी हल्का फुल्का।